लड़के बन जाओ जवान बिल्कुल। हाँ ठीक है। और हमने कोई उठा बैठी उठा बैठने में कोई दिक्कत नहीं मेरे पास। मैं देखो अच्छा सर, एक मैं पहले शो करना चाहता हूँ जी आपको। मैं हर बार ये सोचा करता कि आप बाहर से आती हैं जी। हाँ, क्योंकि मुझे ये पता नहीं कि आप अलीगढ़ से हैं। जब मैंने बाद में पूछा तो मैं दूसरी तीसरी बार में मैंने पूछा तो आपको बोला मैं तो अलीगढ़ से हूँ, लोकल से हूँ। जी। तो ये बताइए, पहले ऐसा होता है कभी कभी हम बता देते हैं कि ये प्रॉब्लम है आपको थी, ये है, तो पेशेंट ये कहते हैं कि तुम अपनी मर्जी से बताते हो। नहीं तो नहीं सर, हाँ। ऐसा है, मैं जब आया था तो मुझे काफ़ी प्रॉब्लम थी जी जी और करीब लगभग 2 साल से प्रॉब्लम थी। जी जी तो मैंने आपको दिखाया तो आपने अपने आप ही देख के बताया आपको ये प्रॉब्लम है। जी जी ठीक है ना। हम्म। मैंने कहा हाँ बिल्कुल एग्जैक्ट है। तो मैंने फिर ये कहा आपसे कि आप ये सही हो जाएगी। जी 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 आपने कहा आप विश्वास कीजिए बिल्कुल सही हो जाएगी। ठीक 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 ठीक। आप अपने हिसाब से विश्वास पे ही दुनिया टिकी हुई है। हाँ तो आप काम कराइए जी जी और विश्वास हम आपको दिलाते हैं कि बिल्कुल सही हो जाएगा। जी जी तो मैं आपसे ट्रीटमेंट ले रहा हूँ। जब भी आप मैं कर यहाँ आया तो मुझे आपने अच्छा ट्रीटमेंट दिया। ऐसा नहीं है कि एक बार आया दोबारा फिर आपने कोई ये मतलब आँख आँख कर दी हो, नहीं। मतलब आपने प्रॉपर वे में हर बार मेरे को देखा। पैसा लेने के बाद मतलब चेंजेस तो नहीं आया? ऐसा कोई चीज़ पैसा लेने के बाद ऐसा चेंज नहीं आया। कितनी बार में आया, ठीक चाहे मैं हफ्ते में आया चाहे हफ्ते में 2 बार आया। हाँ, ये महीने में आए तो आपकी अपनी मर्जी से आए। जैसे हमें कुछ चेंजिंग हुआ या ट्रीटमेंट में कोई ट्रीटमेंट में आपको कोई चेंजिंग नहीं हुआ। ट्रीटमेंट आपने प्रॉपर वे में ट्रीटमेंट दिया। और ये आश्वासन दिया कि आप ठीक हो जाएंगे। हाँ ठीक हो जाएंगे। और अच्छा। आज की तारीख में मैं 99.9% ठीक हूँ। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। देखिए ये सबसे खुशी की बात है कि मैं ठीक हूँ बिल्कुल। आपकी एज पूछ सकता हूँ? हाँ मेरी एज 60+ है। सर अलीगढ़ कहाँ पे रहते हैं? मैं अलीगढ़ रहता हूँ स्वर्ण जयंती नगर में। स्वर्ण जयंती नगर, पंजाब नेशनल बैंक से मैं समझ गया। स्वर्ण जयंती नगर अलीगढ़ मशहूर है, सबसे महंगा एरिया है। तो यहाँ का रामघाट रोड का सबसे महंगा एरिया है। तो सर मैं ये कहूँगा कि क्या हमारे ट्रीटमेंट से कुछ ऐसा लगा कि मेरा कुछ वेट कम हुआ 1-2 किलो या नहीं? नहीं वेट तो खैर नहीं हुआ, लेकिन बॉडी में ताकत आ गई। बॉडी में काफ़ी। हाँ अच्छा, ये बताइए क्या डायबिटीज़ भी है? नहीं डायबिटीज नहीं। बहुत अच्छी बात है। जी। कोई पहले कोई वो आता था क्या नाम है, बीपी वगैरह क्या कुछ ऐसा? ना ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं। ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं मेरे को थी? आपकी नी दर्द है? हाँ हल्का हल्का होता है, वो ठीक हो। हाँ वो तो मतलब क्या नाम है, आप बिल्कुल ठीक है। आप दिखाए ना, चल फिर सकते हैं, कूद सकते मैं हैं, बैठ चल सकते सकता हैं, वो हूँ, सब दिखाया। कुछ कर सकता हूँ। मैं योगा दिखा दो, कोई बात नहीं। प्राणायाम में सब कर सकता हूँ। तेज चल के दिखाओ, जवान लड़कों की तरह हो जाओ, लड़के बन जाओ जवान बिल्कुल। हाँ ठीक है। और हमने कोई उठा बैठी उठा बैठने में कोई दिक्कत नहीं मेरे पास। मैं देखो यही कहूँगा सर, क्या इसमें जैसे आपने ट्रीटमेंट लिया, बहुत से लोग कहते हैं मेरी एज 45 साल की हो गई, कोई कह रहा है 40 साल की हो गई, कोई कहता है 50 साल की होगी, क्या मैं ट्रीटमेंट ले सकता हूँ कि मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, मेरी कोई हड्डी तो नहीं टूटेगी? तो सर आप उन्हें क्या मैसेज देंगे? नहीं, मैं मैसेज ये दूंगा कि आप हड्डी टूटने का तो कोई चांस बनता ही नहीं है इसके अंदर। आप इस तरह जैसे करते हो एक तरह हिसाब से कि हड्डी तो टूटने का मतलब ही नहीं उठता। ठीक ठीक ठीक। आप जैसे भी करते हो हड्डी नहीं टूट सकती। मतलब हम ट्रीटमेंट को चेंज कर देते हैं, जैसे ज़्यादा तकलीफ होती है ट्रीटमेंट को चेंज कर देते हैं। मेरे हिसाब से ओल्ड एज वाले भी उसको आसानी से ले सकते हैं। जी जी, क्योंकि मैं भी ओल्ड एज 60 से पहले ओल्ड एज ही जी जी जी, सीनियर सिटीजन में हूँ। हाँ सर देखिए ऐसी आप, हाँ जी बताओ। तो मैं ये कहूँगा अपने अलीगढ़ वासियों से, क्या सारे लोगों से कहूँगा, अलीगढ़ वाले कम आते हैं यहाँ कम आते हैं, है ना। तो अलीगढ़ वालों से खास तौर पर ये कहूँगा कि पास के पास आप आएँ, ट्रीटमेंट कराएं, और बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। इससे बढ़िया ट्रीटमेंट आपको कहीं मिलेगा। अब ये बताइए, हमारे पास आते हैं कोई कहता है 10 लाख खर्च हो गए, कोई कहता 5 लाख खर्च हो गए, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। अब देखिए अब लोग कहने को तो ऐसा है कि कोई कुछ कहता रहे, लेकिन हकीकत यह है कि आप इतना पैसा नहीं लेते जितना आप ट्रीटमेंट देते हैं। जी जी जी, कोई मेहनत भी नहीं करता। आपने देखा सालों साल दवा खिलाते हैं, हम तो जो कहते हैं हमें तो भैया 4-6 महीने दे दो। मैं तो ये देखा है, कई मसाज कराने में जाओ किसी ब्यूटी पार्लर पर तो 4-5 हज़ार रुपये तो वैसे ही ले लेता है। जी जी जी, एक मसाज करके क्या मसाज करता है, कुछ नहीं करता। सही बात है, सही। आप तो कुछ भी नहीं लेते। हम तो थेरेपी देते हैं। अब देखिए मैं एक सर तुम्हारे सामने एक चीज़, इनकी माँ जी की मतलब ट्रीटमेंट दे रहा हूँ, जरा दिखाना। माँ जी कितने एज है आपकी? इनकी देखो 67 साल है। अब ये 67 साल में ट्रीटमेंट ले रही हैं क्योंकि इनके घुटने बहुत डैमेज थे जी। इनके घुटने बहुत डैमेज है, उन्हें दिखाना। और ये इनकी बेटी है। अब जब इनकी बेटी है तो इनकी उससे हम ट्रीटमेंट दे रहे हैं, और हम आपसे वादा कर रहे हैं, वादा दे भी रहे हैं कि ये बिल्कुल ठीक होंगी, ये दौड़ेंगी भागेंगी। 67 साल की कोई हमारे नज़रों में नहीं है 67 साल है। इनके कम से कम 5-10 साल और पीछे हो जाएंगी, क्योंकि जब इनके घुटने सही हो जाएंगे, इनकी कमर सही हो जाएगी, इनकी बॉडी ठीक हो जाएगी, तो ये खुश होंगी। मगर इसमें जो ठीक कराने में रोहल ऊपर वाल दुआ बहुत देना बेटी को बहुत दुआ देनी है, क्योंकि तुम्हें ठीक कराने का इनका रोल है।
आप ठीक हो जाएंगे, ठीक है, आप फर्स्ट क्लास हो जाएंगे। और सारे ऐसे खुश होते हैं आपसे नहीं, हम अगर अभी भी लगा के अगर हमसे यूँ कहेंगे आप 4-6 महीने और मुझे ट्रीटमेंट दें तो अभी हम लोग कोई फर्क नहीं आएगा। हमारे लिए रोज आ जाए, हमारे लिए रोज आ जाए, ठीक है। और बाकी तो हम जो कहते थे भैया पेशेंट की मर्जी है, भैया दे जाता हो खुश, ना दे जाता हो खुश।